अगर आपको सर्दी के मौसम में सूखा खांसी है तो हेलो फ्रेंड, नमस्कार। तो कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो दोस्तों, आज हम जो ये मौसम चल रहा है, ठंड के मौसम में बहुत लोगों को खांसी हो रही है, सूखा खांसी हो रहा है। तो इसके लिए आज हम नया दवा लेकर आए हैं जो कोडेक्स डीएक्स है। सूखे खांसी के लिए बहुत ही अच्छा, ड्राई कफ, कोल्ड एंड श्योर थ्रोट, आपका गला सूख रहा है, खांसी हो रहा है, तो उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद दवा है। तो ज़रूर आप इस्तेमाल करें। और जब एडल्ट जो हैं, बड़े लोग हैं, 10 ml दिन में 3 बार पिए। और बच्चा अगर 5 साल से ऊपर का है तो 5 ml पिए। और डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोराफेनामाइड मैलेट है। तो इसका कंपोजिशन है। ड्राई कफ के लिए बहुत ही अच्छी फाइजर कंपनी की एक खांसी की सिरप है। एल्कोहल फ्री है, कोडीन फ्री है। तो दोस्तों, आज ही अगर आपके इस मौसम में खांसी हो रही है, ठंडी के मौसम में, अभी काफ़ी ठंडी है और ठंडी के मौसम में खांसी हो रही है, तो ज़रूर इस सिरप का इस्तेमाल करें। कोडेक्स डीएक्स 100 ml, इसका MRP 132 रुपये पड़ता है। तो ज़रूर आप लोग, हमें विश्वास है कि इस्तेमाल कीजिएगा। खांसी का दवा ज़रूर। इस ठंड के मौसम में काफ़ी लोगों को खांसी हो जाती है और इससे बड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए बाय बाय।